श्वास एवं निद्रा रोग विशेषज्ञ। आज आमे घुंगुड़ी जनित समस्या एवं यार निराकरण उपरे किछि मात्रा रे पर्यालोचना करिबा। तो घुंगुड़ी जनित समस्या एक मौलिक समस्या। तो आजिकाली प्राय प्रत्येकटी मनीष जीवन रे किछि ना किछि कौनसी मुहूर्त रे घुंगुड़ी मारुचंती बा निश्वास जोर जोर नौचंती राति शोला बेले। ये घुंगुड़ी जनित समस्या कौन कहीं हुए? प्रथम कथा है आमर मुखमंडलर गठन प्रणाली वंशगत हो किंबा जन्मगत हो किंबा कौनसी मुहूर्त रे जदि आपणकर नाक हाड़ बंका अच्छी किंबा नाकरे पलिप अच्छी किंबा आपणकर गला सरू अच्छी जीभ मोटा अच्छी माढ़ी छोट अच्छी किसी भी आपणकर जदि माने क्रानियोफासियल आबनर्मालिटी ताकू कहती जदि आपणकर एभलिया अच्छी ताहले आपणकर कौन हुए वायु रंध्र जोटा अच्छी बा श्वास रंध्र से रंध्रर जो तार येटा अच्छी सी धीरे धीरे सरू हो जाए। सरू हवा द्वारा कौन हुए जीभ पड़ जाए, शोला अवस्था जीभ पड़ जाए किंबा आपणकर जो अगजीभ कहती इभुला लगी जाए एवं नाक आड़ू जड़े जदि निश्वास नहीं पार्टी ताले मुँह खोलिकी से निश्वास नौ जो निश्वास नाला बेलू गोटे सरू रास्ता जो जाऊँगी निश्वासटा से कौन हुए गोटे कंपन सृष्टि हुए ताकू कहती घुंगुड़ी। तो ये घुंगुड़ी कौ माने अत्यधिक मारती? तो बेसिकाली कौन हुए जो माने अत्यधिक मात्रा रे मोटा मेदबहुलता जो मानकर अत्यधिक अच्छी जो मानकर हाई BMI अच्छी एवं जो मानकर बेक छोट अच्छी माढ़ी छोट अच्छी मुह सरू अच्छी पाटी आँ कले छोट आँ करचंती एवं सेमानकर केवल जीभ देखा जीभ आ भीतर को किसी देखा जाऊ नहीं। तो सेमानक क्षेत्र रे यही घुंगुड़ीर मात्रा अधिक मात्रा में। तो वर्तमान केवल वयस्क लोक मान क्षेत्र में घुंगुड़ी होची से कथा नुहे छोट छोट पिला मान क्षेत्र में भी यही समस्या वर्तमान बहुल भाव में देखागलानी। तार प्रमुख कारण है ओबेसिटी मेदबहुलता बिकज अत्यधिक चर्बीयुक्त जातीय खाद्य एवं ये जो फास्ट फूड एवं आपणकर ड्राई जो फूड्स गुड़ाक खाइबा द्वारा से अत्यधिक मात्रा रे चर्बी एवं लवण जातीय मसला जातीय जो खाद्य खाइबा द्वारा कौन हुए ना आमर मुखमंडलर जो तंतु अच्छी एवं श्वासरंध्रर जो तंतु अच्छी से तंतु गुड़ाक फुली जाए। फुली जावा द्वारा कौन हुए ना निश्वास आघ्राण बेलू सरू हो जाए एवं गोटे कंपन सृष्टि हुए ताकू कहती घुंगुड़ी। तो ये घुंगुड़ी जनित समस्या कौन हुए बारंबार जदि जन घुंगुड़ी मारुची मझे मझे निश्वास अटकी जावा निश्वास नबारे बाधा सृष्टि हवा एवं हठात किना निद भांगी जावा किंबा पाटिरू लाल गड़ी जावा एवं बारंबार कड़ लौटेबा एवं अत्यधिक घुंगुड़ी द्वारा अन्य निद्रा प्रभावित हवा ये गोटे प्रमुख समस्या वर्तमान प्रत्येकटी मनीष क्षेत्र में देखा जाउची। आ बेसिकाली जो मान आडल्ट ओवरवेट एवं महिला मान क्षेत्र में जो मानकर मेनोपॉज महिला वयस्क महिला क्षेत्र में बिकज तांकर कौन हुए धीरे धीरे मुखमंडलर जो तंतु गुड़ाक सब नरम हो जाए जद्वारा कि चापी हो गला से गोटे कंपन सृष्टि हुए एवं या द्वारा कौन हुए ऑक्सीजन मात्रा बॉडी रे धीरे धीरे कमी जाए। तो ऑक्सीजन भगवान आमको एमती कर ऑक्सीजन आमर केबे देह भितर कौटी रहे ना ये बाहर रुहे। ऑक्सीजन जीवा जदि संभव न हो पारला ता द्वारा कौन हम धीरे धीरे आपणकर ब्लड प्रेशर बढ़ो डायबिटीज बढ़ो थायरॉइड बढ़ो एवं धीरे धीरे ये हार्ट को हृदरोग को आक्रांत कर। तो जेते प्रकार हृदरोग अच्छी यथाक्रमे आपणकर है हाइपरटेंशन है आर्टेरियल फिब्रिलेशन है एमआई माइकार्डियल इन्फेक्शन है हार्ट फेल्योर है ये सबू गुड़ाकर प्रमुख कारण एवं घुंगुड़ी एवं वैज्ञानिक माने जानी सारे जद्वारा कि बर्तमान समाज रे जो रेट रे आमे बर्तमान चर्बी जातीय खाद्य फास्ट फूड खाद्य एवं अत्यधिक मात्रा रे तेलयुक्त खाद्य युवाक खाइबा द्वारा मेदबहुलता बढ़ुची ता जो घुंगुड़ी समस्या आहरी दिन को दिन बढ़ी बढ़ी जाऊँगी। तो जदि आजिका दिन में आम घुंगुड़ीटा को जदि ठीक भाव में ट्रिटमेंट न करवा एवं घुंगुड़ीर ट्रिटमेंट ताकू आगे जानिया पड़ो गोटे लोक केते घुंगुड़ी मारुची एवं ता द्वारा शरीर में कौन कौन प्रभाव सृष्टि होउची एगुड़ाक जानिया स्वतंत्र प्रणाली आमर टेस्ट अच्छी ताकू कहती आपंकर होम स्लीप टेस्ट आपंकर पल्स नोमोग्राफी
ଆପଣ ତାକୁ स्वतंत्र डाक्तर द्वारा आपण ताको परीक्षा कराई पारिबे एवं तार ट्रीटमेंट भी अच्छी आपणकर जदि केवल घुंगुड़ी जनित समस्या घुंगुड़ी को निराकरण करने स्वतंत्र भाव में आजिकल सीपाप मेसीन भी अवेलेबल अच्छी आपण ताको लगेले ए घुंगुड़ी जनित समस्या आपण मुक्ति पाई पारिबे एवं ये घुंगुड़ी जनित समस्या जो गुड़ाक कारण कहली आपणकर दिन बेला अत्यधिक निद लगे थका लगे चलला हालिया लगे चिड़चिड़ा धरवा अत्यधिक चर्बीजाक्त खाद्य खायापी आग्रह प्रकाश करवा एवं छोट छोट पिला क्षेत्र में पढ़ारे गुरुत्व न देवा एवं क्लास रे अनअटेंटिव रहा चिड़चिड़ा प्रकृति रहा छोट छोट जिद्दी करवा ये सब केवल जे घुंगुड़ी गोटे समस्या या समाज रे बर्तमान बहुत कम लोक जानिछंती एवं राति अधरे आपणकर गैस एसिडिटी आमिला हाकुटी अजीर्ण हवा ये सबूर कारण भी है घुंगुड़ी तो आमे घुंगुड़ी को एक साधारण भाव में जो विवेचना करा जाउची बरं ता उपरे समस्ते गुरुत्व देवा दरकार एवं घुंगुड़ी केमिति निराकरण करा जाई पारिबो सेति पय डाक्तरकर परामर्श जरूरी।